बिहार के पूर्वी चंपारण जिले में फिर सुर्खियों में स्वास्थ्य विभाग है। मोतिहारी के संग्रामपुर पीएचसी में स्वास्थ्य विभाग की लापरवाही का एक बार फिर तस्वीरें सामने आई हैं। चेस्ट पेन और खांसी का इलाज कराने गए मरीज को डॉक्टर द्वारा डॉग बाइट का इंजेक्शन लिख देने का मामला सामने आया है। मरीज के इलाज का पर्चा सोशल मीडिया पर वायरल होने के बाद ग्रामीणों में काफी नाराजगी बढ़ गई। जानकारी के अनुसार 28 नवंबर को रामकिशुन राम चेस्ट पेन और कफ की शिकायत को लेकर संग्रामपुर पीएचसी पहुंचे थे। ओपीडी पर्चा पर डॉक्टर पंकज कुमार का नाम दर्ज है। मरीज की शिकायत में कफ और सीने में दर्द लिखा गया है, जबकि प्रोविजनल डायग्नोसिस में डॉग बाइट अंकित है। पर्चा के अनुसार मरीज को 28 नवंबर को रेबीज वैक्सीन का पहला डोज और 1 दिसंबर को दूसरा डोज लेने की तारीख दी गई है। गाँव लौटने पर जब मरीज ने पर्चा ग्रामीणों को दिखाया तो डॉग बाइट का उल्लेख देख सभी के होश उड़ गए। इससे मरीज भी सहम गया और किसी अनहोनी की आशंका से डरा हुआ। उधर पीएचसी प्रभारी डॉक्टर पंकज कुमार ने पूरे प्रकरण को अस्पताल कर्मियों की साजिश बताया है। उनका कहना है कि उनके नाम पर गलत पर्चा काट कर भ्रम फैलाने की कोशिश की जा रही है। फिलहाल पूरे मामले की जांच और दोषियों पर कार्रवाई की मांग हो रही है। का नाम बा? रामकिशुन राम। का समस्या भई रही? समस्या रहे जो करेज में हमरा दर्द रहे, खोखते खोखते हम सर से बोले कि सर हमरा दर्द खोखी से गैस हो जाता है और भूख नहीं खा लागल। बस इतना ही हम कहनी। ओकरा बाद दवा लिख ले, पुर्जा दे ले गनी। हमरा टेट भेट के सुई एगो पड़ल, एगो कुकुर के सुई पड़ गई। फिर एगो 1 तारीख के भइल तब वो अधिकारियों लोग काले हॉस्पिटल के कहल तरह कुकुर के सुई लोग दे दिले बा। अशोक जी कहला। अच्छा, हाँ, कुकुर के सुई रामकृष्ण में तरह कुकुर कटल भाई हमरा कहाँ कुकुर कटल बजे कुकुर के सुई दे दिले बा तो लोग। अच्छा, बस के डॉक्टर देखले रहे? पहचान था? सांवरे नीरज कुमार का आदमी बतौलक लोग। नीरज कुमार। कुकुर कटले नहीं खे? ना, हमरा कुकुर नहीं। अच्छा, ओकरा बाद सुई कहाँ देले रहे लो? पाखुर में है ना। अच्छा, के सुई देलो? का ना है हमरा जात भाई के अशोक ना। अच्छा, एथी आया सांवरे नाटे पर। हां। अच्छा, वो स्टाफ में कोई सुई? हां। अच्छा, ओकरा बाद कौन दिक्कत नहीं है नु? ना, दिक्कत कौन नहीं। अच्छा, ठीक। ऐसा संज्ञान में आया है कि संग्रामपुर पीएचसी पे खांसी वाले मरीज को ARV का सुई दे दिया गया है, जिसके लिए जिला के द्वारा त्रिस्तरीय जांच कमेटी का गठन किया गया है, जिसमें जिला प्रतिरक्षण पदाधिकारी, ACMO एवं डिस्ट्रिक्ट ट्यूबरकुलोसिस अफसर हैं। जांच के उपरांत अगर कोई इसमें दोषी पाया गया तो उचित कार्रवाई की जाएगी। विभाग जांच करेगा? हाँ, जांच करेगी। विभागीय कार्रवाई की जा सकती है। मोतिहारी से अमित रंजन की रिपोर्ट, केंद्रीय टीवी।